महात्मा गांधी कहते थे, आंखों से हटाया चश्मा आंखें तो मिलाओ जी, दुनिया वाले जो भी बोले हमसे ना शर्माओ जी, अब फोन को उठाओ जी, वो डैडी को मिलाओ जी, उनके फ्यूचर सब इन लोगों की बात उनसे करवाओ। मेरी दादी इंदिरा गांधी ने कहा, हाँ, दो घूंट मुझे भी पिला दे, शराब पी दे फिर होता है क्या, हो दो घूंट मुझे भी पिला दे, शराब पी दे फिर होता है क्या, काल मारे आप सब जानते हैं कि मैं इंदिरा जी की पोती हूँ।